क्या आप जानते हैं मुंबई की जान कही जाने वाली लोकल ट्रेन में हर दिन 75 लाख लोग यात्रा करते हैं। ये दिल्ली की मेट्रो से भी ज्यादा है। इनमें इतनी भीड़ होती है कि यहाँ के रेलवे स्टेशन खचाखच भरे रहते हैं और लोगों को ट्रेन से लटक कर यात्रा करनी पड़ती है। लेकिन अब मुंबई रेलवे कुछ ऐसा करने वाला है कि कोई भी लोकल ट्रेन में लटक कर ट्रैवल नहीं कर पाएगा। आखिर कैसे, चलिए जानते हैं दोस्तों। 75 लाख लोगों के लिए मुंबई में महज 2300 ट्रेन ही पटरियों पर दौड़ती है, जिसके चलते बहुत से लोगों को दरवाजे पर लटकना पड़ता है, जिससे कई बार ट्रेनों से गिरकर लोग मारे जाते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए लोकल ट्रेन में भी मेट्रो की ऑटोमेटिक डोर लगाए जाएंगे और जब तक ट्रेन के दरवाजे बंद नहीं होंगे तब तक ट्रेन नहीं चलेगी।